हाय नमस्कार दोस्तों, आप सभी को हमारे यूट्यूब चैनल सीआरपीएफ इंडिया में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज मैं आप सबके लिए लेकर आया हूं बहुत ही महत्वपूर्ण चैप्टर जिसका नाम है राष्ट्रमंडल खेल, जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। दोस्तों एक बात और, अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ जो रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिया गया है उसे दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को भी दबाएं, जिससे मेरा नया नया हर वीडियो आप आसानी से देख सकें। आइए दोस्तों शुरू करते हैं राष्ट्रमंडल खेल। दोस्तों राष्ट्रमंडल खेल का शुरुआत 1930 ईस्वी में हुआ था हैमिल्टन कनाडा से। ठीक है, राष्ट्रमंडल खेल की शुरुआत 1930 ईस्वी में हैमिल्टन कनाडा से हुआ था। भारत जो था पहली बार इस राष्ट्रमंडल खेल में लंदन राष्ट्रमंडल में जो खेल हो रहा था 1934 ईस्वी में भाग लिया था। ठीक है, भारत दूसरे राष्ट्रमंडल खेल 1934 में भाग लिया था जो लंदन में हो रहा था। ठीक है, भारत ने राष्ट्रमंडल 2014 में 15 स्वर्ण पदक सहित कुल 64 पदक जीता था। भारत जो था 2014 का जो राष्ट्रमंडल खेल हो रहा था ग्लासगो में, ग्लासगो स्कॉटलैंड में पड़ता है, उसमें 15 स्वर्ण पदक के साथ कुल 64 पदक हासिल किया था। 2018 का राष्ट्रमंडल खेल का आयोजन गोल्ड कोस्ट में हुआ जो ऑस्ट्रेलिया में पड़ता है। ठीक है, यह क्रम में 21वां राष्ट्रमंडल था। ठीक है, यह करारा स्टेडियम में हो रहा था। अगर प्रश्न करें 22वां राष्ट्रमंडल खेल की, तो दोस्तों 22वां राष्ट्रमंडल खेल बर्मिंघम में होगा। ठीक है, बर्मिंघम इंग्लैंड में पड़ता है, यह 2022 में होगा। राष्ट्रमंडल खेल की शुरुआत दोस्तों हर 4 साल में एक बार की जाती है। ठीक है, आइए अगला पॉइंट देखते हैं। अगला पॉइंट है प्रारंभ में भारत की ध्वज धारक कौन थी। तो आंसर हो जाएगा पीवी सिंधु। जब राष्ट्रमंडल खेल की शुरुआत हो रही थी तो 2018 के राष्ट्रमंडल खेल में तो ध्वज धारक कौन थी, पीवी सिंधु थी। और समापन के समय भारत की ध्वज धारक जो थी वो एमसी मैरी कॉम थी। ठीक है, राष्ट्रमंडल खेल में 2018 की। भारत का सबसे कम उम्र का गोल्ड मेडलिस्ट कौन बना। तो अनीस भानवाल 2018 में राष्ट्रमंडल खेल 2018 में जो गोल्ड कोस्ट में हो रहा था, इसमें पिस्टल शूटिंग निशानेबाजी में अनीस भानवाल सबसे कम उम्र का गोल्ड मेडलिस्ट बना। इनका उम्र है मात्र 15 वर्ष। ठीक है, अगला पॉइंट है 2018 राष्ट्रमंडल खेलों में देशों का क्रम। कौन कौन सा 10 देश जो है कितने पदक के साथ कौन सा स्थान हासिल किया है। तो बात करते हैं ऑस्ट्रेलिया की। दोस्तों राष्ट्रमंडल खेल 2018 में ऑस्ट्रेलिया कुल 198 पदक के साथ पहला स्थान हासिल किया है। ठीक है, 198 पदक में 80 पदक स्वर्ण पदक है, 70 गो रजत पदक है तथा 59 कांस्य पदक है। ठीक है, अब बात करते हैं इंग्लैंड के। इंग्लैंड दोस्तों कुल 136 पदक के साथ इस राष्ट्रमंडल खेल में दूसरा स्थान हासिल किया है, जिसमें 45 स्वर्ण पदक, 45 रजत पदक और 46 कांस्य पदक शामिल है। ठीक है, अब बात करते हैं भारत की। दोस्तों भारत जो है कुल 66 पदक के साथ तीसरा स्थान हासिल किया है, जिसमें 26 स्वर्ण पदक है, 20 रजत पदक है और 20 कांस्य पदक है। ठीक है, अब बात करते हैं कनाडा का। कनाडा दोस्तों कुल 82 पदक पाने के बावजूद भी चौथा स्थान हासिल किया है, क्योंकि इसके स्वर्ण पदक की संख्या कम है। मात्र कनाडा जो है 15 स्वर्ण पदक हासिल किया है और 40 रजत पदक हासिल किया है तथा 27 जो है कांस्य पदक हासिल किया है। दोस्तों ये जो रैंक की गणना होती है यह स्वर्ण पदक के आधार पर ही की जाती है। ठीक है, आइए अगला देखते हैं। अगला पॉइंट है राष्ट्रमंडल खेल में भारत का प्रदर्शन। तो भारत ने कुल 16 खेलों में हिस्सा लिया था। राष्ट्रमंडल खेल जो 21वां राष्ट्रमंडल खेल था, इसमें भारत कुल 16 खेलों में हिस्सा लिया था। इसमें खिलाड़ियों की संख्या था 218, जिसमें महिला खिलाड़ी 103 थी और पुरुष खिलाड़ी 115 थे। ठीक है, भारत ने कुल 26 स्वर्ण, 20 रजत तथा 20 कांस्य के पदक के साथ कुल 66 पदक जीता और इस खेल में तीसरा स्थान हासिल किया। ठीक है, अब बात करते हैं सर्वाधिक पदक। सर्वाधिक पदक निशानेबाजी में जीता। ठीक है, निशानेबाजी में सर्वाधिक पदक भारत हासिल किया, जिसमें 7 स्वर्ण, 4 रजत और 5 कांस्य पदक के साथ कुल 16 पदक निशानेबाजी खेल में हासिल किया। अब अगला पॉइंट है खेल में स्वर्ण पदक। कौन सा खेल में कौन कौन से खिलाड़ी स्वर्ण पदक हासिल किए हैं। तो बात करते हैं पहला निशानेबाजी की। तो निशानेबाजी में दोस्तों जीतू राय, अनीस भानवाल, संजीव राजपूत, मनु भाकर, हिना सिद्धू, तेजस्विनी सावंत, श्रेयश्री सिंह ने स्वर्ण पदक हासिल किया है। कुल खिलाड़ियों की संख्या कितना है, 7 खिलाड़ी है जो निशानेबाजी में स्वर्ण पदक हासिल किए हैं। आइए अगला देखते हैं। अगला बात करते हैं कुश्ती की। कुश्ती में दोस्तों सुमित मलिक, राहुल अवारे, बजरंग पुनिया, सुशील कुमार और विनेश फोगाट ने स्वर्ण पदक हासिल किया है। कुश्ती में कुल स्वर्ण पदक खिलाड़ियों की संख्या
5 है। ठीक है, अब बात करते हैं भारोत्तोलक के। भारोत्तोलक में दोस्तों सतीश कुमार, शिवलिंगम, वेंकट राहुल रंगला, मीराबाई चानू, संजीता चानू, पूनम जादव ने स्वर्ण पदक हासिल की है। ठीक है दोस्तों, कुल स्वर्ण पदक भारोत्तोलक में 6 खिलाड़ी है जो हासिल की है। ठीक है, अगला पॉइंट है मुक्केबाजी की। मुक्केबाजी में दोस्तों गौरव सोलंकी, विकास कृष्ण, मैरी कॉम ने स्वर्ण पदक हासिल की है। मुक्केबाजी में कुल 3 स्वर्ण हासिल हुए हैं। ठीक है ना। अगला बात करते हैं टेबल टेनिस के। भारत की पुरुष व महिला टीम ने टेबल टेनिस में स्वर्ण पदक हासिल किया है, तथा मनिका बत्रा भी है जो स्वर्ण पदक हासिल की है टेबल टेनिस में। इसमें कुल 2 स्वर्ण पदक हासिल किए गए हैं। अगला बात करते हैं 6 नंबर बैडमिंटन की। तो मिश्रित टीम स्पर्धा में एक स्वर्ण पदक आया है बैडमिंटन में, और एक साइना नेहवाल ने स्वर्ण पदक जीता है। ये कुल 2 स्वर्ण पदक आया है बैडमिंटन में। ठीक है, जो साइना नेहवाल स्वर्ण पदक जीती है वह पीवी सिंधु को हराकर जीती है। ठीक है, अगला देखते हैं एथलेटिक्स। एथलेटिक्स में दोस्तों भारत के लिए नीरज चोपड़ा ने भाला फेंक में स्वर्ण पदक जीता है। एथलेटिक्स में नीरज चोपड़ा भाला फेंक में स्वर्ण पदक जीता है। प्रश्न इस टाइप से पूछेगा कि नीरज चोपड़ा का संबंध किस खेल से है, तो भाला फेंक खेल से है। या इस तरह से भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि नीरज चोपड़ा किस खेल में स्वर्ण पदक जीता है, तो भाला फेंक भी आंसर दे देगा, या एथलेटिक्स भी दे देगा आंसर। ठीक है दोस्तों, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। धन्यवाद।